नथिया गली में आपके पास पहाड़ों पे दरख्त हैं, इसी तरह सेम इसी नेचर के इसी तरह के लोग हैं बरजोमी के। लेकिन फ़र्क इतना है कि सड़कें बिल्कुल साफ़ सुथरी क्लीन। ये होटल है ज़बरदस्त आर्च। बरजोमी का शहर है पूरा, पहला सिंगल बरजोमी का। एक और स्पॉट आ गया बच्चों को खेलने का। हफ्ते में कितनी देर आप सेव करते हो? हफ्ते में कितने दिन और कितने सेव करते हो? और ये बड़ा उनके खेलने की जगह। रोज एक मिनिमम। एक दो दिन छुट्टी करो, उससे पक्की होती है। अस्सलाम वालेकुम भाई। हम बरजोमी में हमने एक जो कार है वो ट्रिप में रेंट आउट कर दिया है। रेंट आउट नहीं किया, हमने रेंट पे ले लिया है। हाँ सॉरी। हाँ, और ये कि हमने क्या साथी भाई 3 स्टॉप में रह ओके, एक्चुअली हम लोगों ने एक बगी ली है। उस बगी तक पहुंचने के लिए हम अभी इलेक्ट्रिक कार में जा रहे हैं। उस बगी तक पहुंचेंगे, वहां से बगी लेके फिर हम लोग बगी के अंदर जाएंगे। इनिशियली हम लोग जाएंगे टॉप ऑफ द नेशनल पार्क, सेंट्रल पार्क। वहाँ पर हम थोड़ा एंजॉय करेंगे, केबल पार्क भी वहाँ पर। उसके बाद हम लोग जाएंगे ऑल द वे नीचे फॉरेस्ट में, और फॉरेस्ट में वहाँ पे वाटरफॉल और दूसरी चीज़ों को एंजॉय करेंगे फॉरेस्ट में। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड अहेड अ वेरी ग्रेट जर्नी एंड ग्रेट एक्सपीरियंस। ठीक है जनाब, ये देख लें की प्राइस हमने जो एग्री की है वो कितनी है सादिक भाई? वो हमने की है, ये डिपेंड करता है, लेकिन ये जो बगी है अच्छी कंडीशन में हमको 130 में मिली फिलहाल। ये 130 लारी में हमें मिली है। और ये हमारे ड्राइवर हैं जिससे हमारी डील डन हुई है। What is your name, brother? Georgi, my name is Georgi. Georgi. My friend's name is Wacho. Wacho. We are putting on the YouTube, right? Amazing, no problem. That's good. Anybody who wants to visit Borjomi, please contact Georgie, Mr. Georgie. Thank you so much. You're welcome. वो शुरू में जो थी ना वही है इसकी। Please, Buggy, sir. हाँ भाई, बगी में बैठ चुके हैं, बगी वाली गाड़ी में बैठ चुके हैं हमारे साथ। और भाई बहुत शोर आ रहा है। Borjomi, take pictures, come back, go. ये केबल कार है, वहाँ से हम नीचे से ऊपर आ गए, बाई कार आ गए। और ये केबल कार आ रही है। पीछे बरजोमी सिटी पूरा नज़र आ रहा है, मेन स्ट्रीट। और ये बच्चों से भरी हुई गाड़ी आ चुकी है। कैफ़े है यहाँ पर, तो हम ऊपर जा रहे हैं। ये पूरा कैफ़े है यहाँ पर बरजोमी की, जो केबल कार से ऊपर। हम ऊपर जा रहे हैं पिक्चर्स लेने के लिए। यहाँ पर डिफरेंट कैफ़ेज़ और सारे हैं। और हम जिस गाड़ी में आए हैं
बेसिकली वो बगी है यहाँ पर। ये ब्लैक रंग की बगी है, उसमें आए हम लोग। और यहाँ से जो व्यू पॉइंट है जो कि पूरे बुर्जुमी सिटी का है, बहुत ही प्यारा व्यू आता है। बहुत ही क्लासिक व्यू। और नीचे जो एरिया है जो यहाँ पर बॉटल के लगी हुई, बहुत ही प्यारा है। ये जो बॉटल है, बॉटल टाइप का जो गुम्बद है, इसके अंदर जो मिनरल वाटर है वहाँ से मिलते हैं, लोग पीते हैं और यहाँ पर सल्फर बात भी लेते हैं। जी जी जी। ये जंगल में अब बगी जा रही है ऑफ रोड होने। ऑफ द रोड हो चुके हैं यहाँ पर, और ये जंगल की तरफ रवाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आपको पानी की बोतल रख देना साले वहाँ से आप। और एक दूसरी बगी भी आ रही है। बहुत ही ऑफ रोड है। और ये देख सकते हैं बगी बिल्कुल टेढ़ी हो गई है। बहुत ही कच्चा सा रास्ता है, ये देख सकते हैं। लेकिन ये पूरा जंगल के अंदर जा रहा है, जंगल में। और जंगल में मंगल, ये हम है, ये हमारी बगी है। और ये जंगल का
ये और है हमारी पार्टी हो रही है। ये हमारा पार्टी हो रहा है, एक्चुअली जंगल पार्टी हो रही जंगल पार्टी हो रही है। अब हम जा रहे हैं मेरे ख्याल से वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं हम लोग। देखिए कितना गहरा घना जंगल है। और इस तरह की ऑफ रोडिंग मैंने इससे पहले कभी नहीं की, ये फर्स्ट टाइम है जॉर्जिया के अंदर, और बहुत ही अमेजिंग है ऑफ रोड बगी की। इससे पहले हमने ट्रैकिंग की है मलेशिया में अंदर वाटरफॉल्स को देखने के लिए, लेकिन वो बच्चे भी थे हमारे साथ, और लेकिन ये फर्स्ट टाइम है तो देखेंगे। और ये काफ़ी ज़बरदस्त सा एक्सपीरियंस है। एक और जीप जा रही है 4x4 की, नॉर्मल गाड़ी का काम नहीं है ये। बहुत ही यूनिक सा एक्सपीरियंस है। और नीचे एक दरिया चल रहा है आई थिंक। जी जमान जी, भाई जमान जी। और ये देख सकते हैं रिवर, मैं आपको दिखा सकता हूँ ये कितना जगह बह रहा है। ये मेरे ख्याल से जुरासिक पार्क की मूवी की हम ऐसा लगता है शूटिंग पे जा रहे हैं, ये जा रहे हैं कोई कौन सा है जो डायनासोर्स को जुरासिक पार्क लग रही है, जुरासिक पार्क वाली। और हम 3 शिकारी हैं जो कि डायनासोर हंट करने जा रहे हैं। हम काट के लेकर आएंगे बड़े डायनासोर को। एक बेहतरीन से वाटरफॉल, ये देखें दरिया आपको नज़र आ रहा है। ये देखें दरिया, ये है हम लोग रुक गए हैं और इस वक्त डायनासोर्स को हंट करना है हमें, और देखेंगे कहाँ तक हम हंट कर सकते हैं डायनासोर्स को। बड़ा हमने 2 बजे लिया है ना, हमने 2 बजे 3:30 बजे तक छोड़ना आराम से, क्योंकि इसने बोला था 1 से 1.5 घंटा लगता है। तो काफ़ी एडवेंचर्स है। वहाँ का ब्रिज भी है, और ये ब्रिज भी है, ठीक है ना। वाह, यह शादी को ब्रिज दिखाया था ना आपने। और ये दरिया के साथ साथ हम जा रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। कोई पिक्चर विक्चर कुछ भी नहीं है। यस सर सर वहाँ पर है ब्रिज। यहाँ पर ये दरिया बहते हुए इधर इधर यहाँ पर ये जो ना ये बेहतरीन सा दरिया। और इस वक्त जो है ना हमारे जो गाइड ने तो इतना बताया नहीं है उसने, लेकिन हमारे एक दूसरे साथी हैं, उन्होंने बताया कि भाई उधर जाओ, क्लासिक व्यू है और मेरे ख्याल से वाटरफॉल है। सुभान अल्लाह, अल्लाह तेरा करम एहसान है, अल्लाह तूने हमें ये ज़मीन की खूबसूरत चीज़ों को दिखाया, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये बार कैफ़े, और ये दिखा सकते हैं हम आपको, ये ब्रिज है। और ये ब्रिज जो है, ब्रिज के नीचे से ये पानी बहता हुआ जा रहा है, और हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। बहुत ही ज़बरदस्त। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरी कुदरत। और हम चढ़ गए ब्रिज पे, और वहाँ से आप देख सकते हैं कि ज़बरदस्त, कितना खूबसूरत मंजर है।
ये आप देख सकते हैं पूरा ऊपर माउंटेन से पानी आ रहा है। वालेकुम सलाम। कैफ हाल? यस फाइन गुड। अना पाकिस्तान। Pakistan? यस। Lahore? हाँ कराची। Karachi? Yeah, Karachi. यू? Egypt. ए जे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये दोनों भाई इजिप्ट से हैं और आप देख सकते हैं बादलों की गरज। और ये वाटरफॉल बहुत ही प्यारा सा वाटरफॉल। अब वाटरफॉल के हम देख सकते हो, ये कुदरत का मंजर है। ज़बरदस्त है यार, ऐसे वाटरफॉल जो है बहुत, हम देखें नेचुरल वाटरफॉल है तो पानी बहुत ठंडा है, बहुत ज़बरदस्त। पिया आपने? पानी पिया आपने? ठीक, पी के दिखाएं ना, पी के दिखाएं। मैं कहता थोड़ा सा ऊपर जाते हैं और फिर वहाँ से पीते हैं पानी। ये बरजूमी का जो पानी है ना वो पूरी दुनिया में मशहूर है और यहाँ से एक्सपोर्ट भी होता है। मिनरल से भरपूर है वाटर। तो अभी थोड़ा टेस्ट करते हैं। जगह काफ़ी स्लिपरी है तो केयरफुल होकर हम चढ़ रहे हैं। ये ब्रिज है पीछे जहाँ से हम आए थे और ये पीछे मेरे पीछे आपको वाटरफॉल भी नज़र आएगी। ये वाटरफॉल बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा लुक। और यहाँ फ़ोटोशूट आप देख सकते हैं, फ़ोटोशूट होया जा रहा है। बहुत ही क्लासिक जगह, बहुत ही क्लासिक।